बसमल्रिम नमदून आ रसूल करीम अलकुम प्यारे दोस्तों मेंफ़े चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद अहसान सज्जाद है और सिलसिले सरतुलनबी सल्ला वसम की इस वीडियो में हम कबीले क्रैश और उसकी मशहूर शाखों के बारे में जानेंगे दोस्तों कबीले क़ुरैश का शुमार अदनानी कबाइल में कबीला मज़रबिन नज़ार की शाख बनू के नाना में होता है जिसकी तफसील मैं इससे पिछली वीडियो में अर्ज कर चुका हूँ इस कबीले की फजीलत और शर्फ के लिए महज यही बात काफ़ी है कि पैगम्बर आखिरज़मा हज़रत महम्मद मुफ़ा सल वसल्लम का ताल्लुक इसी कबीले से था मज़ीद ये कि आप सल्ला वसलम के सहाबा में अफजल तरीन सहाबा यानी खलफा राशिदीन और तमाम माशर मुबशर भी इसी कबीले से ताल्लुक़ रखते थे दूसरे अरब कबाल के मुकाबले में क्रैश का मकाम व मरतबा बहुत बुलंद था और इस कबीले को मक् मुकरमा और अल्लाह ताली के मुकदस घर के मुतवली होने की वजह से इस्लाम से पहले तमाम अरब कबाइल पर बालादस्ती और समाजी मरात हासिल थी और आ हज़रतल वसलम की वरादत वाले साल बैतल्ला की बेहरमती के लिए आने वाले हाथियों के लश्कर की नाकामी और नामुरादी के बाद पूरे जजीर अरब में क्रैश की इज़्ज़त और तकरीम में मज़ीद इजाफा हो गया कुरान पाक की सूर्य कुरैश इसी कबीले के नाम पर है और इसके अलावा बहुत सी अदीस भी कुरेश के फजाइल और मनाकब के बारे में मौजूद है तो सो जमूर और मौरख़ी के नज़दीक क्रैश नजर बिलकिना की औलाद है और यही शख्स सबसे पहले क्रैश के नाम से मासूम हुआ इमाम शाफी रहमतल आल और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतल आल का भी यही मसल है जबकि बाज़ हजरा के मुताबिक क्रैश सिर्फ नज़र के पोते फेहर बिन मालिक की नस्ल हैं और इनके अलावा कोई शख्स क्रैशी कहलाने का हकदार नहीं खलदून रमोतल्लह ने इन दोनों अखवाल को जमा करके इसकी तशरी इस तरह की है कि चूँकि बनु नज़र में सिर्फ फ़हर बिन मालिक ही वो शख्स है जिससे औलाद का सिलसिला बाकी रहा और नजर की औलाद इसी की औलाद पर मुनसर है इसलिए फ़हर बिन मालिक ही की औलाद को प्रैश कहा जाता है वालम इस कबीले के लोग मक्का मुकरमा में आबाद होने से पहले मक्का के मुजाफत में दीकर बनू के नाना के हमराह मुख्तल इलाक़ों में फैले हुए थे और बनु नज़र के नाम से मशहूर थे यहाँ तक कि इन्हें सबसे पहले खुसई बिन किलाब ने जो रसूल सल्ला वसलम के दादा अब्दुल मुत्तलिब के परदादा थे इकट्ठा किया और बनू खज़ा को मक्के से जिला वतन कुरैश को मक्का में आबाद किया खुसई बिन किलाब को क्रैश अासहर कहा जाता है जबकि इसके मुकाबले में फ़ेहर बिन मालिक कोशसत और नज़र बिन के नाना को क्रैशलबर कहते हैं इस कबीले को बुनियादी तौर पर दो अकसाम में तकसीम किया जाता है जिन्हें क्रैश अबित औरश लजवाहिर कहते हैं इनमें क्रैशलबित्रैश उबातः आम तौर पर ज़्यादा मरूफ है ये वो लोग थे जो बतहए मक् यानी बतने मक् में और बैतुल्ला के इर्द गिर्द मुकीम थे ये लोग काब बिन लुई की औलाद थे इनका मक् में पूरी तरह कंट्रोल और हुकूमत थी ये हरम और हज वगैरह के जिम्मेदार थे और तजारती शाहराओं पर भी गलबा रखते थे और ज़वाहिर के मुकाबले में ज़्यादा मतमदन और मालदार थे इनके मुकाबले में ज़वाहिर मक्का के मुजाफ़ात में रहते थे और नस्बता कम महजब थे इन्हें बिन किलाब ने बताए मक् में दाखिल न होने दिया पैसे और खुराक की कमी की वजह से ये लोग तजारतीफलों को लूट कर गुजर बसर करते थे दोस्तों इन दोनों किस्मों के अलावा क्रैश की कुछ शाखें ऐसी भी थीं जिनका शुमार नैशल्बिका में होता है नैश अजवााहिर में ये वो लोग हैं जो न मक् में रहे और न इसके मजाफात में बल्कि मुख्तलिफ़ इलाक़ों की तरफ रुख कर गए और वहाँ के कबाइल से इतिहाद कर लिया इन में सर फहरस्त फ़ेहर बिन मालिक के पोते लोई बिन गालिब की औलाद में काब और आमिर के अलावा दीगर औलाद है मामा बिन लोई और हारिस बिन लोई की औलाद ने ओमान का रुख किया इसी तरह खजामा बिन लोई अजज़ीरा की तरफ चले गए जबकि बनो ऑफ बिन लोई और बनो सात बिन लोई भी मुख्तलिफ इलाक़ों की तरफ रुख कर गए दो सौ की कसीर शाखें हुईं इस वीडियो में आपको मैं सिर्फ उन शाखों के नाम बताऊंगा, फिर उनकी तफस इन आइंदा की वीडियोज़ में बयान करूंगा। तो जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि क्रैश तमाम के तमाम नज़र बिन के के पौते फ़हर बिन मालिक की औलाद है और फिहर के तीन बेटे थे जिनके नाम हारिस गालिब और महारब थे इन में बनु मुहारब और बनु हारिसशुल जवाहिर में से हैं जबकि तीसरे बेटे गालिब के दो बेटे हुए तयम अलद्रम और लुई इन में तैम तयम भी खरेशुल जवाहिर में से हैं जबकि लुई बिन गालिब के कई बेटे हुए जिनमें सिर्फ़ आमिर और काब की औलादें ही मक्का में रहीं बाक़ी सब मुंतशिर हो गए बनु आमिर की दो मशहूर शाखें बनु मोयस बिन आमिर और बनो हसल बिन आमिर हैं जिनमें बनो हसल बिन आमिरशुलबिताह जबकि बनु मोईस बिन आमिर क्रैशुलजवाहिर में से हैं काबिल बिन लुई की कोनीत अबू हुसैस थी और इसके तीन बेटे थे हुसैस मुर्रा और आदि। इनमें हुसैस की औलाद से क्रैश की दो मशहूर शाखें बनु जुमह और बनु सहम हैं जबकि अदी की औलाद बनो अदी कहलाई मुर्रा बिन काब के भी तीन बेटे हुए जो किलाब बिन मुर्रा तयम बिन मुर्रा और यकजा बिन मुर्रा है तयम की औलाद बनो तयम कहलाई जबकि यकजा के बेटे मखजूम से बनो मखजूम मशहूर हुए और किलाब के दो बेटे हुए खुसई बिन किलाब और जहरा बिन किलाब इनमें जहरा से बनो जहरा मशहूर हुए जो नबी करीम अलैहि वसल्लम के नयाल थे जबकि कुसई बिनकलाब अपने ज़माने में पूरे कुरैश का सरदार था और इसी ने तमाम कुरैश को इकट्ठा किया और बनु खुजा को मक्के से निकाल कर कुरैश को मक्का में बसाया और मक्का की बागडोर संभाली इसकी औलाद से कुरैश की मशहूर शाखें बनु हाशिम, बनु बनो बनु बनुबार और बनु नौफल वगैरह वजूद में आईं जिनमें से बनो हाशिम में अल्लाह ने अपने महबूब पैगम्बर अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया सही मुस्लिम शरीफ की एक हदीस का मफहम है, है कि नबी करीम वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह ताला ने नबूवत के लिए बनी इस्माइल में से किनाना को मंतखब किया फिर किनाना में से क्रैश को मंतखब किया फिर कुरैश में से बनु हाशिम को और फिर बनो हाशिम में से मुझे चुना और कमाकाल आलत दोस्तों नबी करीम अलैहि वसल्लम की वफ़ाद के बाद जब खिलाफत का मसला जेर बहस आया और साहबा सकीफा बनी सायदा में इकट्ठे हुए तो इस मौके पर अंसार में से एक शख्स ने आवाज़ लगाई कि मना अमीरुम व मिन कुम अमीर यानी हमारे लिए हमारा अमीर होगा और तुम्हारे लिए तुम्हारा अमीर इस पर एक सहाबी ने रसूल सल्हु वसम का अरसाद सुनाया कि अलाइमत मिन कुरेशन यानी इमाम सब क्रैश में से होंगे जिस पर फिर तमाम महाजरीन और अनसार का हजरत अबू बकर सिद्दीक बकरी तन की खिलाफत पर इतफ़ाक़ हो गया मजीद ये कि खिलाफत के मसले के बारे में बुखारी और मुस्लिम में हदीस है कि आप सल्ला वम ने फरमाया, क्रैश माया बकियानि ये खिलाफत उस वक्त तक कुरैश के हाथों में बाकी रहेगी जब तक कि इनमें दो आदमी भी बाकी रहे ओके मिलत दो दोस्तों अब मुनासिब है कि मैं मुख्तसरा आपके सामने आलम इस्लाम पर मुख्तलिफ ज़मानों और इलाकों पर हुकूमत करने वाले मशहूर क्रैशी खलफा और उमरा का जिक्र कर दूँ तो जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि नबी करीम सल्हु वसम के बाद आने वाले तमाम खलफा राशिदीन का ताल्लुक कबीले क्रैश से था और ये खिलाफत लगभग तीस साल रही खलफा राशिदीन के बाद बनु मैया के खुलफा हुए जो तकरीबन 90 साल आलम इस्लाम पर हुक्मरान रहे इनका दारुलकूमत दमिश्क था और ये भी क्रैशी थे उसके बाद शाम में बनु उमैया की हुकूमत के ख़त्म होने के छः साल बाद सन एक सौ अड़तीस हिजरी में इस ख़ानदान के एक शख्स अमीर अब्दरहन दाखिल की उंदलस यानी स्पेन पर हुकूमत का आगाज़ हुआ जो उसके ख़ानदान में तकरीबन दो साल तक जारी रही और 422 सौ हिजरी में इसका ख़ात्मा हुआ इनका दारुल हुकूमत उंदलस का शहर कुरतबा था शाम में बनु मैया के खात्मे के बाद उसी साल यानी सन 132 सौ हिजरी में खलीफा अबुल अब्बास से बनू अब्बास के क्रैशी खुलाफात का सिलसिला शुरू हुआ जिनका नसब नबी करीम अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास तन बिन अब्दुलमिब से मिलता है इनके दूसरे खलीफा अबू जाफ़र मंसूर ने इराक़ में एक नया शहर यानी बगदाद तामीर करवाया और इसी को अपना दारुल दारालकूमत बनाया अब्बासी की खिलाफत एक तवील अरसे तक जारी रही और मुख्तलिफ अदवार में मेंजो जवाल का शिकार होती रही और बिल आखिर इसका खात्मा छः सौ छप्पन हिजरी ब बारह सौ अट्ठावन ईस्वी में सबूत बगदाद से हुआ जब चंगेज़ ख़ान के बेटे हलाकू खान ने बगदाद की ईंट से ईंट बजा दी इस तरह बगदाद में बनू अब्बास के दौर का खात्मा हुआ उसके तीन साल बाद मिस्र में दोबारा अब्बासी खिलाफत का दौर शुरू हुआ जिसे ममलूकी सल्तनत कहा जाता है ये दौर तकरीबन ढाई सौ साल पर मुहित है जिसमें खलीफा के इख्तियार ब्रा नाम थे जबकि हुकूमत ममलोकी सुल्तान के हाथ में होती थी इस दौर का खात्मा सन नौ सौ तेईस हिजरी में तुर्कों की खिलाफत उस्मानिया के आगाज़ से हुआ अगरचे बाद में मुख्तलिफ मुख्तलिफों और मुख्तलिफ सूरतों में अब्बासी खानदान की छोटी छोटी हुकूमतें रहीं, जिनमें से एक हुकूमत बरतानवी हिंदुस्तान की रियासत बहावलपुर भी थी जो मौजूदा पाकिस्तान में सूबे पंजाब के जनूब में तीन अजला यानी बहावलपुर बहावल नगर और रहीम यार खान पर मुश्तमिल थी इन अजला के नाम भी इसी खानदान के अफराद के नाम पर रखे गए यह रियासत तकरीबन दो सौ साल रही और उन्नीस सौ सैतालीस में तकसीम हिंद के बाद इसने पाकिस्तान से हाक कर लिया लेकिन उन्नीस सौ पचपन तक इसकी हैसियत बरकरार रही दो सौ कुरैशियों की एक और हुकूमत मराकश में सल्तनत इदरीसिया के नाम से कायम हुई जिसकी इब्तः इदरीस अव्वल ने सन एक सौ बहत्तर हिजरी में की ये खानदान हजरत हसन बिन अली रजील तहुम की औलाद से था इनकी हुकूमत दो सौ साल से कुछ कम अरसे तक रही दीगर कुरैशी हुकूमतों में इदरीसी खानदान ही की एक शाख बनी हमूद भी है इसी तरह मराकेश का सादी खानदान और बाद में अलवी ख़ानदान जो आज भी मराकेश का हुक्मरान खानदान है कबीले क्रैश से ताल्लुक़ रखते थे इसके अलावा जजीरा अरब के मुल्क उर्दन में भी हाशमी ख़ानदान की तकरीबन सौ साल से हुकूमत जारी है जिनके जद्द आला और अपने वक्त के शरीफ मक्का हुसैन बिन अली ने अंग्रेज़ों के साथ खुफिया माह किया और एक अंग्रेज़ी जासूस लॉरेंस ऑफ अरेबिया के साथ मिलकर सल्तनत उस्मानिया के खिलाफ बगावत कर दी जिसके नतीजे में सारे अरब से स्मानी तसल्ल ख़त्म हो गया और इसने शाह हिजाज का मनसब संभाल लिया बाद में हिजाज पर अले सऊद ने कब्ज़ा कर लिया और इसके ख़ानदान की हुकूमत सिर्फ अर्दन तक महदूद होगी जिसका सरकारी नाम आज कल ममलिकतलदनीयतल हाशमीय है दोस्तों येश और उसकी मशहूर शाखों का ख़ुलासा था लेकिन इन्हें अच्छी तरह समझना सीरत नबी अलैहि वसल्लम को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है इन आइंदा की वीडियोज़ में आप इन शाखों और उनकी मशहूर शख्सियात की तफ़ी मुलायजा करेंगे तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ